से आपको परेशान देखने रहते, ऐसे बहुत सारे लोग भी हैं, उनसे क्या कहना चाहोगे आप? उनसे ये कहना चाहूँगी आप यहाँ आएँ, इलाज करवाएं अपना, और तुम भी बहुत अच्छे से ठीक हो जाओगे। मेरी तो 6 कड़ी बहुत ख़राब थी, मेरी तो पोजीशन ही बहुत ख़राब थी, मेरी डिस्क का भी ऐस बन गया था। अब मुझे यहाँ से इतना सुकून, इतना आराम मिला है कि मैं बहुत अच्छी हूँ। जब मैं इतनी बेकार थी, अब मैं अच्छी हो गई, तो सब अच्छे हो जाएंगे। पेशेंट हमारे पास जब आए थे तो सीवियर पेन में थे, इनको एस्कोलोसिस था, मतलब जो स्पाइन का स्ट्रक्चर होता है वो टेढ़ा हो गया था। साइटिका पेन था, कूल्हे में बहुत ज़्यादा पेन इनको आता था। सभी डॉक्टर ने इनको सर्जरी के लिए बोला था। हमने इनका ट्रीटमेंट किया और ये मिनिमम टाइम में बिना किसी सर्जरी के बिल्कुल ठीक हो गई। सो अगर आपको इस तरह की कोई दिक्कत है और आपको भी सर्जरी के लिए बोला है तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम विदाउट सर्जरी को बिल्कुल ठीक करेंगे।